नमस्कार दोस्तों। अगर आपने एसएससी सीएचएसएल 2025 के लिए अप्लाई किया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने एक नया कोरिजेंडम जारी किया है जिसमें टाइपिंग टेस्ट को लेकर एक बड़ा बदलाव दिया गया है। इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें, नहीं तो आप एक इम्पोर्टेंट अपडेट मिस कर सकते हैं। दोस्तों, ये कोरिजेंडम 25 मार्च 2026 को जारी किया गया। इसमें एसएससी ने सीएचएसएल 2025 के नोटिस के एक रूल में बदलाव किया है, खासकर पीडब्ल्यूडी पर्सन्स विद डिसेबिलिटी कैंडिडेट्स के लिए। अब क्या नया बदलाव हुआ है? अगर कोई पीडब्ल्यू कैंडिडेट फिजिकली टाइपिंग करने में सक्षम नहीं है और उसके पास गवर्नमेंट हॉस्पिटल के सिविल सर्जन का सर्टिफिकेट है, तो उसे टाइपिंग टेस्ट में छूट मिल सकती है, यानी कि उसको टाइपिंग टेस्ट नहीं देना होगा। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है, ये रूल विजुअली हैंडीकैप्ड या हियरिंग हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स पर अप्लाई नहीं होगा। ये सिर्फ उन कैंडिडेट्स के लिए है जिनकी फिजिकल डिसेबिलिटी टाइपिंग को परमानेंटली रोकती है। अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स की। अगर आप टाइपिंग टेस्ट से एग्जामिनेशन लेना चाहते हैं तो आपको ये डॉक्यूमेंट्स जमा करने होंगे। मेडिकल सर्टिफिकेट एनेक्स्चर 14 फॉर्मेट में, पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट एनेक्स्चर 11 और 13 के फॉर्मेट में, एक अंडरटेकिंग जो पीडीएफ में दिया गया है, और ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको ईमेल के जरिए अपने रीजनल ऑफिस में भेजने होंगे। लास्ट डेट है 9 अप्रैल 2026 दोपहर 12 बजे तक। यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपने डॉक्यूमेंट समय पर ईमेल नहीं किए या टाइपिंग टेस्ट में के समय ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं दिखाए तो आपका कैंडिडेचर सीधे कैंसिल कर दी जाएगी, यानी कि फिर आप एग्जाम को नहीं दे पाओगे, आपके लिए एग्जाम कैंसिल कर दिया जाएगा और आप उस पोस्ट का दावा खो देंगे। पीडीएफ के दूसरे पेज में एक अंडरटेकिंग फॉर्मेट दिया है। इसमें आपको लिखना होगा कि आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, आप फिजिकली टाइपिंग करने में सक्षम नहीं हैं, आपने सभी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स अटैच किए हैं और आप ये भी कंफर्म करेंगे कि टाइपिंग टेस्ट के समय ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स दिखाएंगे। तो दोस्तों, ये था एसएससी सीएचएसएल 2025 का लेटेस्ट कोरिजेंडम अपडेट। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में आते हैं तो ये जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। समय से डॉक्यूमेंट्स भेजना न भूलें। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।